हम लोगों ने मॉडिफाई कराया है R15 के अंदर। हाँ। पुलिस 75 को मॉडिफाई करा रखा है वो 10R में 10R में अपडेट। फोटो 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 फोटो। हेलो भैया। हेलो भैया। चलिए जाए प्ले। नो इंटरनेट सुविधा। सामने का व्यू, मीटर का व्यू सबको देखना पड़ेगा। इंटरनेट सुविधा हमने चालू कर दी अपनी। उसी टाइम जब होना था तो बारिश में अपने तो गाइस फाइनली पहुंच चुके हैं जेवर। और अब मिलते हैं शिवा भैया, विशाल भाई और कुछ भाई से। ये लोग काफ़ी देर से वेट करें मेरा, और मैं जाके फिलहाल में आया हूँ। और देख रहे होगा आप बाइकों का लाइनअप हमारी लगा हुआ है, जिसमें हमारी निंजा 600 खड़ी हुई है, हायाबुसा, मेरी R15 और बहुत सारी सुपर बाइक खड़ी है। मतलब कि बाइकों का जवाब नहीं, इतनी टैक्सी बाइकें खड़ी हुई है ना, तो देख के ही मज़ा आ जाता है बाइकों को। और कुछ लोगों को रिएक्शन बड़े प्यारे मिलते, तो अब अंदर चलते हैं। अंदर चल के भाई को देखते हैं कहाँ पे वो लोग बैठे हुए हैं या कहाँ पे गए होंगे। तो फिलहाल मैं सामने सबके हेलमेट तो रखे हुए हैं, लेकिन दिख कोई भी नहीं हो, तो मैं भी हेलमेट रखूँ, अपना जैकेट रखूँ, दैन चलते हैं बाहर और मिलते हैं भैया वैसे। और
दिखाते हैं आपको बाइकों का वॉकअराउंड। तो गाइस फाइनली अपना बाइकों का लाइनअप खड़ा हुआ है। ये हमारी विशाल भी है जिनसे ऑलवेज मिलते हैं और मिलते रहेंगे हमेशा। इंटरव्यू सबका आने वाला है, कुछ भाई का भी इंटरव्यू आएगा मेरी वीडियो में, विशाल भैया का भी इंटरव्यू आएगा। और हाँ अपनी बाइक की चाबी भी साथ में लेके कि कोई स्टार्ट ना कर दे। ये टैलेंटेड, इनको टैलेंटेड पर्सन में काउंट किया जाता है। नहीं, इनको चूतियों में काउंट किया जाता है। अच्छा क्या मतलब अपनी बाइक दी रेडी। तो अभी फिलहाल में आपका भाई टेस्ट ड्राइव लेने वाला है 10 आएगी, और फिर उसके बाद मैं R1 एक और बार लूंगा ना डे में। ये देखो, ये तो क्या क्या दोबारा बोलो, ले तो चुका है। ले तो लिए। अच्छा, हमको सिखा रिया है। हाँ R15 नहीं, ये R15 नहीं, ये R1 है। उसको मॉडिफाई करा रखा है। हाँ ये R1 करवाया हमने इसको, जो सेल कर रहा हूँ मैं। वाह वाह। इसको हमने G900 में मॉडिफाई करना है। ओ माय गॉड। किससे लगवाया भाई? मैंने उससे लगाया था कासिम भाई से। मैंने कासिम भाई से लगवाया था। वो याद नहीं है कासिम भाई के बाद जिसके पास हमने अपनी R1 करवाई थी अपडेट, तो उसी से तो लगवाया, मॉडिफाई करवाई है ना हमने। ये बंदा कंटिन्यू बोलता है और जो भी तुम बोलोगे ना वही डाल देगा। सही तो है। तो ये चीज देख, ये है पब्लिक मांगती है। ये असली R1 है। ये असली R1 है। हाँ अरे कहना क्या चाहते हो? जिसको हम लोगों ने मॉडिफाई कराया R15 के अंदर। हाँ। कि पुलिस वाले कभी तंग ना करे। हाँ। और आप सिंगल डिस्क प्लेट लगा रखी है इसी रीजन से कि पुलिस वाले इसको पकड़े ना। 1.5 लाख रुपए खर्च करेगा दोबारा R15 बनवाने में। अच्छा मतलब कायदे से पुलिस वालों को ये ना लगे कि हमने सुपर बाइक खरीदी सुपर है। बाइक खरीद रखी है। हाँ मतलब पहले देखो, हमने R15 को मॉडिफाई करा रखा है। वो 10R में 10R में अपडेट ये बड़ी अच्छी बात कही आप। कर दिया इसको। अब शिवा भैया चढ़ चुके हैं गोड़ी पे। फोटो खींचनी है क्या? फोटो नहीं करती, वीडियो बन रही है। चलो चलो वीडियो बनने। ये शिवा दिखाता हूँ गाइस इसका मीटर। शिवम लेके आना जरा पास में। देखो दिखाता हूँ इसका मीटर कितना अच्छा परफेक्ट है इसका। ओ माय गॉड कॉम्पैक्ट सेक्सी। ये स्टार्ट कहाँ से होगी? स्टार्ट कहाँ से होगी? यहाँ से होती है। भैया इसके इंजन का साउंड चेक करवाएंगे। चलो बताना। करो शुरू। वीडियो लग गई है वीडियो बनाने वालों की। और ये फैन फॉलोइंग आई है 10R बूसा और R1 की फैन फॉलोइंग। भैया डिसाइड कर लो ना क्या चाहते हो। तो गाइस ये अपनी विशाल की ZX 10R है, 2022 का मॉडल है। और इसका मीटर दिखाता हूँ। देखो कितना कॉम्पैक्ट है, इग्निशन है इसका। ये देखो गाइस, बहुत कॉम्पैक्ट है ना। ये देखो गाइस, और ये देखो गाइस, अब मैं दिखाता हूँ इसको चला के। चालू कहाँ से होती है? भैया आप R1 चला, भैया आप ये वाली R1 चलाते हो ना आप? तो हमारी वाली में वो ठेंगा वाला है। हाँ आप ये वाली R1 चलाते हो? इसका गियर कहाँ भाई? ठीक लगा ले, ठीक लगा ले। 2 किलो बाद चल जाएगी। 2 किलो में चल रही है। भाई गाइस गए, भाई गए। हेलो गाइस, हेलो गाइस। भैया जी मार पहुंचती है तुमको। आवाज ही नहीं है। गाइस इसकी चाबी तो दे जाते भूसा की। देखो गाइस, अभी हमारी टेल आईडी टूटी हुई है बाइक की। अब हम इसको चेंज कराने जाएंगे। देखते हैं, आज तो जाएंगे नहीं, कल जाएंगे। आज तो भैया को ऑफिस जाना है, ये तो मैंने आज मुझे जबरदस्ती हो ऑफिस गए, निकलना है। नहीं तो भैया क्या है मैं भी निकले हूँ। अच्छा, फ्रंट से अच्छी लगती है ना एक नंबर का सेक्सी लुक। इसकी आंखें ऐसी बना दूंगा। देखो डेविल वाली। बंद इधर से है। भैया बंद मत करो, नाउ मेरी ट्राई है, बंद क्यों करो? बैटरी डाउन हाँ स्टैंड के छोड़ दो। तो भाई ने फिलहाल में स्टॉक इंजन मतलब स्टॉक इसमें क्या है। गाइस ये फाइनली हमने जो है R15 है, इसको हमने मॉडिफाई R15 को मॉडिफाई करके हमने 10R वाली फील दे दी है। और इसका भी भाई ने फुल हल्ला मचा रखा था स्टॉक इंजन में, एग्जॉस्ट में, और फुल साउंड हो रहा था, मतलब धम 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 मजा ये लगा रहा था इसका साउंड का। कुछ कहना चाह रहे हो? अच्छा बोला नू।
शिवम ट्राई कर रहा है आया भूसा चलाने के लिए, कह रहा है ये हाय हाय भूसा है, हाय भूसा नहीं है। चलो भूसा बंद मत करना, बंद मत करना भूसा। टोटल देना। भैया ने वैसे राइड पे आके पेट्रोल फ्यूल यूज के लिए। चलो गाइस इसके पैसे कट जाएंगे जल्दी से, इसका हाफ डे लग जाएगा 10 बजे के बाद। इसकी नो एंट्री है और इसके ऑफिस में है विशाल भी सही बात है। कौन सा ऐसा बंदा जो संडे में मतलब हाँ संडे को कौन सा ऑफिस होता है यार? हम रियल एस्टेट वाले संडे में ये वहाँ पहले उधर था ना, ये रियल एस्टेट वाले जमीन बेच के पैसा कमाते हैं। ये भैया कुछ कह रहे थे भैया। नहीं भैया आप क्या कह रहे थे उन भाई से? उसकी शेप अच्छी है, उसकी क्या अच्छी है? उसकी उस वाली जो हाँ जोनी सिंस है ये। लोकल सेकंड कॉपी। ये भी जोनी सिंस की कॉपी वो गई वाली है। बाइक थी ना वो बेकार है, ये वाली ये अच्छा ये वाली अच्छी है। अभी एक्चुअल में आप चैलेंज खाएगा नहीं ना आप भैया सब्सक्राइबर बैठे हुए हैं। भाई, तुम वहीं जाओ वहीं जाओ। भैया आपके एक सब्सक्राइबर बैठे। बढ़िया वेरी गुड। अच्छा लगता है कोई चलाने के लिए बोल दो तो हाँ मेरे जैसा बंदा कई बार भी। चलो भाई चलो भाई भाई आप में ना ओ भाई फाइनली गाइस शूट कंप्लीट हो चुका है, वीडियो बना ली है। तो अभी फिलहाल मैं घर चलने का टाइम हो चुका है। चाय वाय मैंने कुछ भी नहीं पी है, चाय पीता हूँ मैं एंड देन फिर चलता हूँ। पीछे बाइकों का लाइनअप आपको दिखे है, बहुत सारी बढ़िया बाइकें आती है। सारी बाइकों की टेस्ट ड्राइव आपको पता है हमेशा की तरह मैं लेता ही हूँ। अभी छोटी सी एक मिस हैपनिंग हो गई, एक उल्लू के पट्टे ने एकदम से गाड़ी का गेट खोल दिया, तो वो भूसा में लग गई। मेरे मतलब भूसा मैं चला रहा था तो दैन उसमें एकदम से लग गया। उस टाइम मेरे हाथ में कैमरा होता ना, मैं एकदम उसी भूंड बजा रहा था। बहन तो उसको दिखाया था कि किसकी गलती है, एकदम से खोलना या कोई समझ वाली चीज़ ही नहीं है। बहन समझ नहीं आया क्या है एकदम। तो चलो कोई नहीं, फिलहाल भी चलते हैं अभी घर की साइड और करते हैं वीडियो को यहीं पे हो और मिलते हैं घर की साइड। आपको अपने घर पे जाके फिर दिखाते हैं। बाइक की सर्विस कल करवाई ली थी, गंदी फेल हो गई है, तो बाइक का भी थोड़ा बहुत काम दोबारा करवाना ही है। चलो टेक केयर। 8,000 रुपये तक जी। वही 16 GB रोज गोल्ड कलर सेम। ये भैया हमेशा हमारे को बचे हैं वीडियो में आज लवी चैनल के पास।
ना सीट भी क्यों मार रही है ये पावर बैंक चलाना पावर बैंक हाँ ओके फोटो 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 आ जाओ आगे ले आओ थोड़ी सी आगे ले आओ। ये हमारे सब्सक्राइबर भाइयों का प्यार मिल गया भैया शिवा भैया सब्सक्राइबर भाई मिले फोटो खिंचवाने के लिए आपको अरे कोई बात नहीं है कोई बात नहीं हेलो भैया भाई क्या हाल है भैया वेज त्यागी भैया एक ये वाला बेटे द मोटो बीस्ट हेलो सर एक बार देखना ओमकार सर आ जाओ आप भी बाइक बहुला बराबर पे बाइक तो आ जाएंगे वो वाली बाइक कौन सी सर बाइक कर लो बराबर R15P4 थैंक यू पापा कैमरा ऑन कर दे एक बैठ के पापा कैमरा ऑन कर दे थैंक यू चलो खड़ी हो जाओ खड़ी हो भैया सब सेल्फी ले आओ आओ खड़ी हो आ जाओ भैया आप भी आ जाओ हैप्पी जर्नी भैया भैया बर्थडे हाँ बर्थडे त्यागी भैया यही निकलते दिखी बस बैठ जाओ इसके लिए ये कौन सा भी निकल बैठ जाओ उठा के ना हमको भी नीचे कुछ भी नहीं पा रहा अभी तक मैं जाऊँ वापस देख क्या पावर बैंक है ऐसे मैंने ध्यान बस मुझे यही गिरती दिखी जहाँ पे गिरा था ना वहीं पे गया है देख के आऊँगा पीछे जाके एक बार कहीं जेब में नहीं है पाँव उठा के देख के आऊँ क्या देखा देखा तो भाग गया। यूटर्न कितनी नहीं यही आप ज़्यादा दूर नहीं गया होगा देख के जाइए रॉन्ग साइड बाबू एक देना बाइक देना चलो साथ चलते तो जाओ को वेट करूँगा आया चलो आराम से जा ठीक ठीक है पावर बैंक गिर गया था हैंगओवर चालू है थैंक यू लगा इधर लगा मिल गया हाँ हालत तो कंडम होगी थोड़ी सी बच गया लेकिन साले ऐसे ऐसे दोस्त
हेलमेट उतारू क्या? हेलमेट उतारू? एक मेरा खींच दो पहले। पहले भाई का कह दो। भाई खिंचवाने पड़ा एक छुको, क्या बात है।